माय डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर संतोष हांडे आपका अपने इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि हम हमेशा एक नई मेडिसिन के बारे में जानते हैं, तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बहुउपयोगी मेडिसिन जिसका नाम है हिप्पासल्फ। हिप्पासल्फ को आमतौर पर हनीमिन्स कैल्शियम सल्फाइड भी कहते हैं और ये एक बहुत ही डीप एक्टिंग पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है। चलिए देखते हैं इसके कौन कौन से वेरियस सिम्टम्स हैं जिसके बेसिस पे ये प्रेस्क्राइब की जाती है। सबसे पहले मैं आपको एक बता दूं, यदि अगर आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए देखते हैं हिप्पासल्फ के इम्पोर्टेंट सिम्टम्स क्या क्या हैं। हिप्पासल्फ बेसिकली ऐसे लोगों के लिए सुटेबल मेडिसिन है जो बहुत ज्यादा ओवर सेंसिटिव होते हैं। ओवर सेंसिटिव होने का मतलब ये दोनों लेवल्स पे होते हैं, मेंटल लेवल और फिजिकल लेवल दोनों पर। मेंटली थोड़ी बहुत भी चीजें ऐसी होती हैं जो उनके अगेंस्ट में होती है, या थोड़ा सा भी किसी का कोई बिहेवियर या छोटी सी बात, ये सारी चीजों पे पेशेंट जो है वो पर्सन जो है वो बहुत ज्यादा इरिटेट हो जाता है, एंग्री हो जाता है। तो ये सेंसिटिवनेस ओवर द मेंटल स्फीयर ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरा अगर हम फिजिकल लेवल पे देखें तो पर्सन जो होता है वो बहुत ज्यादा फिजिकली सेंसिटिव भी होता है। फिजिकली सेंसिटिव होता है एक फर्स्ट जो है वो कोल्ड एयर के लिए। कोल्ड एयर के लिए पेशेंट जो है वो इतना ज्यादा सेंसिटिव होता है कि अगर सपोज दूसरे रूम में एयर क्रॉस वेंटिलेशन में हवा अगर पास हो रही है तो पेशेंट को यहाँ इस रूम में भी वो फील हो जाएगा। दैट मीन्स कि वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव है टुवर्ड्स द कोल्ड एयर। तो दूसरी चीजें जो है वो टच के लिए भी बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, यानी अगर कोई धीमे से भी टच कर दे तो ही इज हैविंग एग्रवेशन फ्रॉम द टच, लीस्ट टच। तो इस प्रकार से हमने देखा कि ये जो पर्सन है वो किस प्रकार से ओवर सेंसिटिव है। अब हम इसके अगले सिम्टम की तरफ चलते हैं कि हिप्पासल्फ इज हाईली चिली पेशेंट। अगर हमें बहुत सारे सिम्टम दूसरी मेडिसिन से सिमिलर मिल रहे हों तो वहां पर हम ये थर्मल रिएक्शन के क्राइटेरिया पे उसको डिफरेंशिएट कर सकते हैं कि इस पेशेंट को एक्सेसिवली ठंड लगती है, या वह दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि वो ठंड वाले वेदर को या ठंड वाले सीजन में उसको एग्रवेशन होता है, या फिर वो ठंड को बिल्कुल भी सहन नहीं कर पाता। तो ये जो है वो हम और भी इसी तरह की कैटेगरी की मेडिसिन देख लेते हैं, जैसे सलीशिया, कैलकेरिया काफ है, सोराइनम है। ये सारी मेडिसिन भी हाईली चिली मेडिसिन की कैटेगरी में आती है। फिर हम देखते हैं कि हिप्पासल्फ में थ्रोट के जो ट्रबल्स होते हैं वो बहुत ज्यादा होते हैं। बेसिकली ये मेडिसिन जो है वो लिम्फेटिक टिश्यूज पर एक्ट करती है, लिम्फेटिक सिस्टम पर अफेक्ट करती है, और इसलिए ये जो टॉन्सिल्स भी हैं वो लिम्फोइड टिश्यू जैसे होते हैं, तो इसके ऊपर भी हिप्पासल्फ का बहुत अच्छा एक्शन है। और ये जो है थ्रोट में जो टॉन्सिल्स होते हैं वो अफेक्ट करती है, और इसीलिए इसको हम कई बार क्रॉनिक टॉन्सिलाइटिस में देते हैं, यानी जब टॉन्सिल्स का इन्फ्लेमेशन होता है और ये लंबे समय से चला आ रहा है तो इस तरह के उसमें हिप्पासल्फ बहुत अच्छा एक्ट करती है। तो टॉन्सिलाइटिस के लिए, क्रॉनिक टॉन्सिलाइटिस के लिए, और पर्टिकुलरली जब टॉन्सिलाइटिस होता है तो साथ ही में वहां पर पेरिटॉन्सिलर एब्सेस के भी चांसेस होते हैं, यानी पस फॉर्मेशन हो जाता है। ये एक हिप्पासल्फ की टेंडेंसी है कि टेंडेंसी फॉर इजी सेपरेशन, यानी कि पस फॉर्मेशन बहुत इजीली हो जाता है। लेटर ऑन अभी हम जब इसके स्किन सिम्टम्स देखेंगे तो उसमें भी मैं इसके बारे में आपको बताऊंगी। So, hippocalf is a very good medicine for the chronic tonsillitis, for the peritonsillar abscess, easy separation, easy pus formation. इसके लिए hippocalf दिया जाता है। यहाँ पर अगेन इसको कंपेयर किया जाता है सलीशिया से। तो हिप्पासल्फ और सलीशिया दोनों ही मेडिसिन बहुत क्लोज एंड क्लोज चलती हैं, क्योंकि दोनों ही बहुत चिली पेशेंट्स हैं, दोनों में ही टॉन्सिल्स के ऊपर एक्शन है, और दोनों में ही टेंडेंसी फॉर पस फॉर्मेशन है। तो इस प्रकार से सलीशिया और हिप्पासल्फ दोनों को कंपेयर किया जाता है।
चलिए अब हम देखते हैं इसके दूसरे डिजायर्स की तरफ देखते हैं कि पेशेंट को बहुत ज्यादा डिजायर होती है फॉर द हाईली सीजन्ड फूड, फॉर द कॉन्डिमेंट्स, यानी कि ऐसा स्पाइसी मसालेदार जो फूड होता है वो पेशेंट को बहुत ज्यादा पसंद आता है। एसिडिक फूड जो होता है वो बहुत अच्छा लगता है। तो पेशेंट जो है उसकी क्रेविंग है फॉर द हाईली सीजन्ड फूड। तो यहाँ पर हम इसको कंपेयर कर लेते हैं नाक्स वोमिका से, जो कि एक पॉलीक्रस मेडिसिन है, और दोनों में ही ये सिमिलैरिटीज पाई जाती है कि दोनों के दोनों चिली पेशेंट्स हैं, कोल्ड एयर से एग्रवेशन होता है, बोथ आर ओवर सेंसिटिव पेशेंट्स, एंड दोनों के दोनों में ही डिजायर फॉर हाईली सीजन फूड रहता है। तो यहाँ पर हमने ये देखा। इसके बाद हम इसके दूसरे और सिम्टम की तरफ चलते हैं, स्किन ट्रबल्स के लिए। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि स्किन में एक प्रॉब्लम पेशेंट को होती है कि टेंडेंसी फॉर सेपरेशन है, यानी कि उसको इजी पस फॉर्मेशन होते हैं। तो इसीलिए इसमें आपको देखने को मिलेंगे बॉयल्स, जो कि हेयर फॉलिकल इंफेक्शन है जिससे पस फॉर्मेशन हो जाता है। कार्बुकल्स भी होते हैं जिसकी ऐसे जिसमें उनकी मल्टीपल ओपनिंग्स होती हैं, ऐसे स्किन अफेक्शंस होते हैं, उसका पस फॉर्मेशन, एब्सेसेस बन जाते हैं। तो ये सारे आपने देखा कि पस फॉर्मेशन टेंडेंसी जो है, बॉयल्स, एब्सेसेस, कार्बुकल्स, इन कंडीशंस में हिप्पस को प्रिस्क्राइब किया जाता है। इवन अगर उसमें एक्नीज भी हो जाएंगे तो इजी पस फॉर्मेशन रहेगा। कोई भी अगर चोट लगती है तो वो जल्दी ठीक नहीं होती और उसमें सेकेंडरी बैक्टीरियल इंफेक्शन होके पस फॉर्मेशन होता है। एक और टेंडेंसी जो हम देखते हैं हिप्पस में वो है कि इजी स्वेटिंग, यानी पर्सपिरेशन जो होता है वो बहुत ज्यादा प्रोफ्यूज होता है। इवन फ्रॉम द स्लाइटेस्ट मेंटल और फिजिकल एक्सर्शन उसको स्वेटिंग होती है। यानी अगर थोड़ा सा भी फिजिकल एक्सर्शन कर लेगा, थोड़ा सा चल लेगा, या फिर मेंटल एक्सर्शन, यानी कि कोई किसी काम में जहां पर मेंटल एक्सरसाइजेस हैं, कैलकुलेशंस हैं, या कोई सेडेंटरी वॉक है, तो इन केसेस में भी उसको बहुत पर्सपिरेशन होता है। और ये जो स्वेटिंग होती है इसकी विशेषता है ये सार स्मेल के साथ होती है, यानी खट्टी स्मेल आती है। यहाँ पर हम इसको कंपेयर कर लेते हैं विद द कैलकेरिया कार्प। आपको मालूम है कि कैलकेरिया कार्प भी एक ऐसी मेडिसिन है कि जो चिली है, जो लिम्फॉइड टिश्यू पर एक्ट करती है, स्क्रोफुलस डायथेसिस होता है, और साथ ही में यहाँ पर इजी पर्सपिरेशन है। स्लाइटेस्ट मेंटल फिजिकल एक्सर्शन कॉजेस पर्सपिरेशन। और लेकिन यहाँ पर हमें डिफरेंशिएट कर सकते हैं उन दोनों को मेंटल सिम्टम्स के ऊपर कि हिप्पस जहाँ पर इवन ट्राइफल्स ऑफ थिंग, थोड़ी सी भी बात पे बहुत इरिटेट होकर एंकर रिफ्लेक्ट करता है, वहां पर कैलकेरिया कार्प बहुत माइल्ड है और टिमिड है। तो यहाँ पर हम इजीली इन दोनों मेडिसिन को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। कैलकेरिया कार्प में भी हिप्पस की तरह सॉर स्मेलिंग पर्सपिरेशन है। सॉर स्मेलिंग पर्सपिरेशन एक और मेडिसिन में मिलता है, एंड दैट इज मैग्नीशिया कार्प। और एक और इम्पॉर्टेंट मेडिसिन है जिसे हम रियम कहते हैं। तो ये आपने देखे इसके बेसिक जो फिजिकल सिम्टम्स हैं। एक और चीज, ये कफ के लिए भी बहुत अच्छी रेप्यूटेड मेडिसिन है। और कफ कैसा होगा कि ये रफ कफ होता है, बार्किंग कफ होता है, और साथ में रैटलिंग ऑफ म्यूकस इन द चेस्ट मिलेगी, इजी एक्सपेक्टोरेशन होगा, यानी थोड़ा सा भी एफर्ट से एक्सपेक्टोरेट कर लेता है, और ये जो एक्सपेक्टोरेशन रहता है उसका वो येलोइश कलर का रहता है। ये इसका फीचर है। तो आपने देखा कि ये जो कफ है उसके लिए किस प्रकार से अच्छी मेडिसिन है, और ये कफ जो है हमेशा एग्रवेट होता है फ्रॉम द कोल्ड एयर। तो यहाँ पर इसको कंपेयर कर सकते हैं विद एकोनाइट, लेकिन एकोनाइट जो है वो उसके सिम्टम्स तुरंत जैसे एक्सपोजर हुआ तुरंत स्टॉर्म की तरह सिम्टम्स आते हैं ये, और मेंटल रेस्टलेसनेस बहुत ज्यादा होती है। चलिए अब हम देख लेते हैं इसके मेंटल सिम्टम्स कौन से हैं। मेंटल सिम्टम्स मैंने आपको और भी बता चुकी हूँ। ये बहुत इरिटेबल होता है, छोटी छोटी सी बात पे एंग्री हो जाता है, और पीविश होता है, इम्पल्सिव होता है, यानी एकदम से अचानक से उसमें इम्पल्सिव आते हैं टू डू द एनी काइंड ऑफ एक्ट। और साथ ही में
एंगर जो है वो बहुत ज्यादा रहता है। तो यहाँ पर इसको हिपर सेल्स को नेट्रम सेल्स के साथ भी कंपेयर कर लेते हैं इन द एंगर, ये स्मॉल ट्राइफल्स ऑफ थिंग कॉजेस एंगर। नक्स वोमिका में भी ट्राइफल्स ऑफ थिंग कॉजेस एंगर। तो ये इसके बेसिकली मेंटल सिम्टम्स थे। और अब हम देख लेते हैं कि मॉडलिटीज कौन कौन सी हैं। मॉडलिटीज में मैंने आपको बताया कि कोल्ड एयर, कोल्ड वेदर, कोल्ड ड्रिंक्स, ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो कंप्लेंट्स को एग्रवेट करेंगी। एंड एम्यूरेशन जो है वो वार्मथ से है। तो दिस इज ऑल अबाउट द हिपर सेल्स। और हमने इसका देखा कि वेरियस कंपैरेटिव मेडिसिन कौन सी है, जैसे वेरी क्लोज एंड क्लोज फेलिशिया आती है, आप कैलकेरिया काप से भी कंपेयर कर सकते हैं, साथ ही में उसको डिफ्रेंशिएट भी कर सकते हैं। तो ये हमारा डिस्क्रिप्शन था रिगार्डिंग हिपर सेल्स। आई होप ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई है तो प्लीज शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर प्रेस करिए और कमेंट बॉक्स में जाकर अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो वो जरूर से पूछिए। थैंक यू।